आ गए मजे लेने। तो आज हम देखने वाले हैं बकचोदी का बाजार गधे की गांड रजत पवार को, जो कि अपने वाहियात एक्टिंग, बकवास, कॉमेडी और दिन रात इंस्टा पे बकचोदी पे ले जाने के लिए जाने जाते हैं। मैं सिंगल रहना पसंद करता हूँ। सबसे पहले तो मैंने रजत भाई के लिए एक शायरी लिखी है, वो आप सबको सुनाना चाहता हूँ। कि फूल है गुलाब का सूखने नहीं दूंगा, वाह वाह कर दो सालों। कि फूल है गुलाब का सूखने नहीं दूंगा, और खड़े खड़े गांड मार दूंगा, झुकने भी नहीं दूंगा। मैं सिंगल रहना पसंद करता हूँ झूठी मोहब्बत में पड़ने से, क्योंकि मोहब्बत कोई लिबास नहीं है जो हर रोज बदल लिया जाए। बिल्कुल, ये बात तो मैं मानता हूँ कि अपना हाथ जगन्नाथ, मगर सिंगल होने का कितना रंडी डोना करेगा। बस कर जाए, इसकी कोई सेटिंग करवा दो, वरना ये सिंगल होने के गम में ही सूख के छुहारा हो जाएगा। जो आपका होता है वो आपको कभी छोड़ के नहीं जाता, और किसी को बांधे रखना फितरत नहीं है मेरी। मैं मोहब्बत का धागा हूँ, मजबूरी की जंजीर नहीं। तो इसका धागा नहीं बल्कि हरामजादा है। तुरंत बोलता है कि सिंगल हूँ, तुरंत बोलता है इसका धागा हूँ। और भोसरी के कुछ भी बोलने से पहले एक बार सोच लिया कर, क्योंकि मुंह से निकला बोल बच्चन और लंड से निकला मक्खन कभी वापस अंदर नहीं जाता। यू आर राइट ब्रो। बचपन कितना भोला होता है। नहीं मतलब जब हम स्कूल में होते हैं तो सोचते हैं अगर अभी घर पे होते तो क्या मजे से टीवी देख रहे होते, और जब घर पे होते हैं छुट्टी में तो सोचते हैं अभी अगर स्कूल में होते तो मैथ्स का पीरियड चल रहा होता और पीछे बैठ के लंच कर रहे होते। अरे भाई ये क्या कर रहे हो? अरे रजत भाई ने जोक मारा है, देख यहीं कहीं होगा। हंसता है कैसा बड़वा। एक ऐसी दवा के बारे में पता लगा है जिससे आपको कोरोना छू भी नहीं सकता। फेविकोल पीछे लगाएं और घर में बैठे रहें। जोक्स को तो जाने दो, क्योंकि वो वाहियात है, लेकिन ये हंसता कैसे है? साला हंसता है तो ऐसा लगता है कोई गधा ठुकरा है। सोनी कितनी सोनी आज तो लगती वे। देखो कितना अच्छा आदमी है। मान लिया कि इससे डांस नहीं होता है, लेकिन भोसरी की ये भी तो मान लो कि रोस्टिंग और कॉमेडी भी तुम्हारे बस का नहीं है। और होगा भी कैसे, क्योंकि जीवन भर तो तुमने 15 सेकंड के वीडियो पे या तो होठ हिलाया या फिर मुजरा किया है। सिंगल होने का मतलब कोई खुशी या दुख की बात नहीं है। सिंगल होने का मतलब एक ऐसा इंसान जो खुद से खुश रह सकता है बिना डिपेंड हुए किसी गलत इंसान पे। सिंगल होने का मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो अपने काम को प्रायोरिटी देता है, ना कि रील्स पर आके ज्ञान चोदता है। और तुम मुझे बताओ कि जितने भी लोग दुनिया में सिंगल नहीं है वो लोग क्या गलत लोगों पे डिपेंड है? और मैं लॉजिक की उम्मीद भी किससे कर रहा हूँ? ये भी तो क्रिंज इंटू 100 जैसे महान लॉ देने वाले कम्युनिटी से आया है। तो आपका कंटेंट तो क्रिंज इंटू 100 हो गया। तो जितने लोगों ने न्यूज देखी होगी उन्हें पता ही होगा कि इंस्टाग्राम बैन होने वाला है। मैंने सोचा था इस साल में मिलियन कर लूंगा, पर अब बैन हो जाएगा तो कहां से ही मिलियन होंगे। बाकी आप लोग चाहो तो अभी भी हो सकते हैं। ये रहा नीचे फॉलो का बटन, कर दो, वैसे भी बैन होने वाला है। और तुझे फॉलो भी क्यों करी? ये जो तू बवासीर फैलाता है उसके लिए, या फिर 2010 के व्हाट्सएप जोक सुनने के लिए? इसका और जॉनी भाई का एकदम सेम है। जॉनी भाई का है कुछ भी हुआ आ जाओ कर लेते हैं, और इसका है मैं लिपसिंग करता हूँ 1 मिलियन करवा दो, मुझसे कॉमेडी नहीं होती 1 मिलियन करवा दो, मैं गांडू हूँ। सॉरी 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 सॉरी। इस मतलब की दुनिया में हम दोस्ती दिल से निभाते हैं, और अक्सर मतलब ही कह के तोड़ देते हैं दोस्ती लोग जब उनके मतलब निकल जाते हैं। मतलबी दोस्त है, मतलबी यार है। दोस्ती एक ऐसा रिश्ता है जिसमें दो अनजान लोग एक दूसरे को जानते हैं, दिल से एक दूसरे को अपना मानते हैं। सच्चा दोस्त वो है जो आपके हर बुरे वक्त में आपके साथ हो खड़े, आपकी परेशानियों को अपनी परेशानियां समझ के उनके साथ लड़े। दोस्त के लिए दोस्ती निभाना मजबूरी नहीं, मतलब इस दुनिया में हर दोस्त सच्चा हो जरूरी नहीं। अगर कोई दोस्त आपको दे जाता है दगा, हक से कहिए उसे भोंसरी वाला, क्योंकि मतलबी दोस्त देगा मुसीबत वक्त आपका साथ छोड़, उसकी गांड पे लात मारिए और कहिए भक्त माधव चोर। तो यार बस अब इस गधे की गांड रजत पवार को हम और बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। नहीं इससे एक्टिंग होती है, नहीं इससे रोस्टिंग होती है, नहीं इससे एक्सप्रेशन निकलते हैं, और बाकी तो इसकी शक्ल की मैं बात ही नहीं करने वाला हूँ। तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नीचे कमेंट्स में बताना वीडियो कैसी लगी, और हाँ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना वीडियो को। साला सब्सक्राइब कर देना, तुम लोगों के चक्कर में किसका किसका वीडियो देखना पड़ जाता है। रोज मैं अपने आंखों को फिनाइल से साफ करता हूँ।